तो सब बात करते हैं भाई स्ट्रेंजर थिंग्स कैसा, वन ऑफ माय फेवरेट वेब सीरीज भाई साहब, सीरियसली बोल रहा हूँ। नमस्ते, मेरा नाम राजा गोपाल होता और अजय कर मैं एक नया रिएक्शन वीडियो लेकर आता। आज मैं जिस वीडियो के ऊपर रिएक्ट करने जा रहा हूँ उस वीडियो का नाम है स्ट्रेंजर थिंग्स 4 ऑफिशियल हिंदी ट्रेलर नेटफ्लिक्स इंडिया। ये नेटफ्लिक्स इंडिया की तरफ से एक और नया ट्रेलर आया है स्ट्रेंजर थिंग्स सीजन 4 का। तो देखते हैं ट्रेलर कैसा होता है, क्या होता है। बाकी तीनों सीजन तो बहुत अच्छा था स्ट्रेंजर थिंग्स का, तो ये ट्रेलर देखते हैं कैसा होता है। अगले महीने आ रहा है गर्मियों के मौसम में, तो ट्रेलर देखते हैं कैसा होता है। ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में, चैनल पे नहीं हो तो पूरा रिएक्शन वीडियो देखना। अगर मेरा ये ट्रेलर रिएक्शन पसंद आए तो तुम्हें पता है क्या करना है, तो वीडियो स्टार्ट कर लेना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देर के, लेट्स गो। तुमने सब कुछ तबाह कर दिया। तबाह होने की बारी अब तुम्हारी है। I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play सत्ताईस में तमिल तेलुगु और हिंदी में। तो भाई ट्रेलर खत्म, क्या करूं, लाइक करूं क्या? चलो कर देता हूं। तो भाई ट्रेलर खत्म, तो सबसे पहले बात करते हैं कि देखो भाई, मैं माना कि एक दो दिन से रिएक्शन वीडियो नहीं डाल रहा, तो प्लीज़ मेरे चैनल को छोड़ के मत जाओ। हाँ, बट अगर फिर भी तुम्हें मन नहीं है यार, कोई बात नहीं, करके जाना है तो जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है वैसे। बट क्या करूँ, बुरा लगता है वैसे, बट उसके बारे में क्यों इतना बात करना है वैसे। तो सीधा बात करते हैं भाई, ट्रेलर कैसा था? ट्रेलर ठीक ठाक सा लग रहा था यार, मतलब कि शुरू में ऐसे लग रहा था क्या चल रहा है, थोड़ा वही थ्रिलर टाइप, नॉर्मल सी जिंदगी है, सारे अकेले अकेले टाइप में, अपने में खुश है, ये वो करके सिंपल सा लग रहा है। मैंने देखा भाई कोई भी तो हॉरर वाली एक तो फील आ ही नहीं रही मेरे को बिल्कुल वैसे करके। पर जैसे आधा ट्रेलर ख़त्म होने के बाद जो वो भाई हॉरर सीन वगैरह शुरू हो गए ना, जो क्रिएचर्स आते हैं भाई सब, क्रिएचर्स ही बोलते हैं,
उसके बाद से इंटरेस्टिंग लगा, और मैंने देखा कि किसी ने क्या स्ट्रेंजर थिंग्स के ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाया करके हिंदी ऑफिशियल ट्रेलर पे, तो शायद इंग्लिश वाले पे बनाया, तो किसी ने थंबनेल में डाला और लिखा ये क्या करके, जो लास्ट में कहता ना भाई भाई सब जो पूरा पता नहीं कैसा चीज से वो पूरा लपेटा हुआ था, वैसे पूरा व्हाइट व्हाइट कलर में जो होता यूं हवा में उड़ता, और वो भी एक अनएक्सपेक्टेड सीन था। मैंने भी देखा पता नहीं कि वो ऐसे एक लड़की हवा में उड़ने लग जाती है, जो वो बिली के लिए लेके बोलती है तुम्हें जाके इतना टाइम हो गया करके, यहाँ सब कुछ बदल चुका है भाई साहब। बट वो सीन यार, जब बिल्ली शायद वो उस लड़की का भाई होता है ना, वो यार जब वो, मैं स्पॉइलर नहीं दे सकता यार, बट वो सीन थोड़ा इमोशनल था वैसे, देख लेना। तो सबसे पहले बात करते हैं स्ट्रेंजर थिंग्स सीरीज कैसा था भाई। बहुत असम है, ऑसम यार, खतरनाक है, कसम से बोलूँ यार, तीनों सीजन बहुत अच्छा था। अगर तुम लोगों को कभी चाहिए कि मैं ये मनी हाइस्ट, स्ट्रेंजर थिंग्स वगैरह पे ऐसे चीज़ों पे रिव्यू बनाना हो वेब सीरीज पे, या कोई एनिमे वगैरह का भी शौक हो जैसे डेथ नोट, वन पंच मैन वगैरह, अटैक ऑन टाइटन वगैरह, इस टाइप के रिव्यू बना सकता हूँ ऐसे। और तुम्हें और अलग कंटेंट ये भी चाहिए कि नहीं तो मैं रेडिट रिव्यू कर सकता हूँ, जो मीम्स वगैरह होता है जैसे बीस्ट बॉय शुभ, और आजकल एक कोई एक नया यूट्यूबर है, नया तो नहीं है ऐसे, थिंग एक्स्ट्रा करके, उसको भी देख रहा हूँ, तो उस टाइप में चाहिए तो बता देना, ऐसे ही बोल रहा हूँ ताकि तुम लोग खाली रिएक्शन वीडियो देख देख के बोर ना हो जाओ इसीलिए। तो सब बात करते हैं भाई स्ट्रेंजर थिंग्स कैसा, वन ऑफ माई फेवरेट वेब सीरीज भाई साहब, सीरियसली बोल रहा हूँ। डार्क और इसके बीच में मैंने पढ़ा भी था, वैसे बहुत लोग डार्क को काफ़ी सपोर्ट करते हैं, बट मैं इसको सपोर्ट करना चाहूँगा, ये बहुत अच्छा है क्योंकि प्लेन और सिंपल वे में चलता है, डार्क जैसा कन्फ्यूजिंग नहीं होता करके इसीलिए। तो जैसे ही मैंने तीनों सीजन भाई 2020 में ख़त्म कर दिया था, ओ भाई सब मज़ा आ गया था। बट सीजन 3 में सबसे बोलूँगा बेस्ट था, हॉरर प्लस थ्रिलर, अच्छा एक मिक्सर था, मतलब हॉरर नहीं था बट वो जो थ्रिलर जैसा था ना, फिर भी बहुत अच्छा लगा था। फिर मैंने देखा अब स्ट्रेंजर थिंग्स का सीजन 4 आ रहा है अपना, क्योंकि शायद इसका नाम हॉप होता है, जो एक पुलिस वाला था करके, वो कहाँ गायब हो गया और 11 के साथ क्या हुआ करके, वो थोड़ा अजीब सा लग रहा था भाई, इतना अच्छा खासा शहर में रहते दूर चले गए करके। फिर जैसे मैंने देखा करके भाई, हॉप का लुक तो अलग लेवल में था, जैसे वो टीजर आया था छोटा सा, स्ट्रेंजर 4 का अनाउंसमेंट आया था भाई साहब, लोकेशन वगैरह भी सही था। फिर जैसे मैंने देखा ट्रेलर आया, पर पता नहीं क्यों इतना व्यूज़ नहीं आया, पर ट्रेलर अच्छा ही था यार, काफ़ी मतलब इंटरेस्टिंग लगा था और अच्छा भी लगा था वैसे, बट वो हॉरर वाली फील नहीं आती। बाद में जाके लगा कि बाद में जाके ऐसे देख के लगा कि भाई इसमें होना चाहिए थोड़ा वो जो स्ट्रेंजर थिंग्स जिस वजह से फेमस है करके। वैसे अभी तो ट्रेलर तो ठीक ठाक ही है वैसे, बट भाई साहब सबका लुक जरूर बदल गया, काफ़ी बड़े हो गए यार, बहुत लोगों को पहचान में आना मतलब मुश्किल हो रहा है भाई साहब। और वो स्टीव कैरेक्टर भी भाई वन ऑफ माई फेवरेट कैरेक्टर है यार, सीजन 1 में बाद में जो भाई कैरेक्टर चेंज होता ना, उस वजह से मेरे को ये और पसंद आता भाई साहब, कसम से बोल रहा हूँ। वैसे ट्रेलर वैसे देखा जाए काफ़ी इंटरेस्टिंग है, मतलब लोकेशन वगैरह अच्छा दिखा है, इस बार लोग बड़े हो गए, कलरफुल कॉलेज वाले जा रहे हैं शायद, पता नहीं क्या करके भाई साहब, सीरियसली कुछ जगह पे लग रहा है सिंपल ह्यूमंस की, इंसानों की ज़िंदगी जी रहे, अलग लेवल में पता नहीं कौन सी दुनिया में जाकर भाई, पूरा बर्फ बर्फ जैसा, अलग ही क्रिएचर लोग आते हैं, कोई गिटार बजा रहा है, क्या हो रहा है ये वो करके, सीरियसली यार वो बड़ा इंटरेस्टिंग ट्विस्ट है करके, तुमने ये करके गलती कर दी, अब तुम पछताओगे, तुम्हें नहीं छोड़ूंगा करके, बैकग्राउंड में पता नहीं कौन बोल रहा है यार। वेट तो कर रहा हूँ फिर भी, ट्रेलर कैसा भी हो बट सीरीज तो ये देखूंगा भाई सीजन 4। ऐसे नेटफ्लिक्स में एक ये चीज़ अच्छा नहीं लगता, ये बात बात पे टुकड़े में क्यों कर देता है, पार्ट 1 पार्ट 2 या वॉल्यूम 1 वॉल्यूम 2। मनी हाइस्ट के लिए 2 महीना तड़पाता भाई साहब, पर ये अच्छा है कि ज़्यादा टाइम के लिए वेट नहीं करवा रहे स्ट्रेंजर थिंग्स में, एक सबसे बड़ा मेरे को अच्छा पार्ट बात लगी नेटफ्लिक्स की। ट्रेलर तो ठीक ठाक था वैसे, काफ़ी इंटरेस्टिंग था, सिनेमेटोग्राफी वगैरह एडिटिंग की वजह से तो जरूर बोलूँगा अच्छा, और अपने ये पुराने कैरेक्टरों को देख के बहुत अच्छा लगा, पर पहचान में थोड़ा मुश्किल हो रहा था। ओवरऑल बोलूँगा ट्रेलर ठीक ठाक, नाइस, ओके ओके, एंजॉइंग टाइप में था, अच्छा ही ट्रेलर है, उतना बुरा तो नहीं है वैसे। तो आने दो ये स्ट्रेंजर थिंग्स 4 कैसा होता है, मैंने तो भाई वीडियो को लाइक कर दिया ओरिजिनल वीडियो को, उम्मीद है तुम लोग को मेरा ये रिएक्शन वीडियो पसंद आया हो, पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना ठीक है। अगर चैनल पर नहीं हो तुम्हें ऐसा और मतलब ट्रेलर रिएक्शन पसंद है, तुम्हें और ऐसा चाहिए तो पता ना, नीचे एक सब्सक्राइब का बटन दबा देना और बेल आइकन दबा देना, और वेट करते रहना, मैं और भी ऐसे ट्रेलर के ऊपर रिएक्शन वीडियो लेकर आऊँगा, छोड़ के मत जाना। तो तुम लोग ही कमेंट करके बताना कि KGF का एक सुल्तान करके गाना है उसके ऊपर रिएक्शन वीडियो चाहिए, या फुकरा इंसान का कल एक नया वीडियो आ रहा है उसके ऊपर रिएक्शन चाहिए, बता देना। तो मिलते हैं फिर किसी और नए रिएक्शन वीडियो के साथ, तो तब तक ले टाटा बाय बाय।